वजीर आला रेवंत रेड्डी ने बीआरएस कायदीन तारक रामाराव और हरीश राव पर सरकारी मुलाजिमतों पर तखररात के अमल में रुकावटें हायल करने का इल्जाम आयद किया। एलबी स्टेडियम में डीएससी मुंतखब 11,000 से ज्यादा असातिज़ा में तकरीरनामे हवाले करने के बाद मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि उनकी हुकूमत की जानिब से सरकारी मुलाजमतों पर तखररात के लिए जो ऐलामिये जारी किए जा रहे हैं, बीआरएस के कायदीन अदालतों से रुजू करते हुए उन्हें रोकने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि साले और बहनोई मिलकर बेरोजगार नौजवानों के मुँह में मिट्टी डालने की कोशिश कर रहे हैं। మీకు ఉద్యోగాలు రావాలంటే కేసీఆర్ కేటీఆర్ హరీష్ రావు కవిత ఉద్యోగాలు ఊడాలి అని చెప్పిన ఆనాడు బట్టి విక్రమార్క గారి మా విజ్ఞప్తి మేరకు తండ్రి కొడుకుల కొలువులు ఊడగొడితే మీకు కొలువులు వస్తాయని మాట ఇచ్చినాం. మాట ప్రకారం మీరే మా కాంగ్రెస్ పార్టీ కార్యకర్తలతో సమానంగా పోటీ పడి ఇల్లు తిరిగి ప్రతి తలుపు తట్టి ప్రతి గుండెకు చేరి ఈసారి కాంగ్రెస్ రావాలి అని మీరు భుజాల మీద బాధ్యత తీసుకున్నారు. కాబట్టి ఇదే ఎల్బి స్టేడియంలో డిసెంబర్ 7, 2023 నాడు మధ్యాహ్నం 1 గంటకు మేమందరం ఈ వేదిక మీద ఉన్న మిత్రులందరం ముఖ్యమంత్రిగా మంత్రిగా మేము ఉద్యోగ ప్రమాణం చేసినాం. మీరు అండగా నిలబడి మీరు కొట్లాడి మీరు కాంగ్రెస్ను గెలిపిస్తే మాకందరికి కొలువులు వచ్చినాయి. మరి మాకు కొలువులు వచ్చినప్పుడు మా బాధ్యత మేము నిర్వహించాలన్న ఆలోచనతోటి డిసెంబర్ 9, 2023 నాడు మొదటి శాసనసభ సమావేశాలు ఏర్పాటు చేసి 60 రోజుల్లో 30,000 ఉద్యోగ నియామకాలు చేపట్టి తెలంగాణ రాష్ట్రంలో ఉన్న నిరుద్యోగ సమస్యను తుదముట్టించాలని 90 రోజుల్లో 30,000 కొలువులు ఇదే ఎల్బి స్టేడియంలో ఎక్కడైతే మేం ప్రమాణ స్వీకారం చేసి బాధ్యత తీసుకున్నామో అక్కడే 90 రోజుల్లో 30,000 తెలంగాణ నిరుద్యోగ యువకులకు ఉద్యోగ పట్టాలిచ్చి ఆ కుటుంబాల కళ్ళల్లో మేము ఆనందం చూసినాం. ఫిబ్రవరి నెలలో డిఎస్సి నోటిఫికేషన్ ఇచ్చినాం 11,062 ఉద్యోగాలకు. నోటిఫికేషన్ల తర్వాత టెట్ పరీక్షలు రాయకపోవడం వల్ల కొంతమంది నిరుద్యోగ యువకులకు అవకాశాలు పోతున్నాయని మా దృష్టికి తీసుకొచ్చిండ్రు. ఎంబడే ఉప ముఖ్యమంత్రి గారు మంత్రులు ప్రధానంగా శ్రీధర్ బాబు గారితో మాట్లాడి టెట్ పరీక్షలు నిర్వహించిన తర్వాతనే డిఎస్సి పరీక్షలు నిర్వహించాలని డిఎస్సి పరీక్షలు వాయిదా వేసి టెట్ పరీక్షలు నిర్వహించి ఆ తర్వాత 65 రోజుల్లోనే మీ పరీక్షలు నిర్వహించడం మీ సర్టిఫికెట్లు పరిశీలించడం 65 రోజుల్లో 10,006 ఉద్యోగాలు ఇవాళ ఈ ఎల్బి స్టేడియంలో పెద్దలందరి సమక్షంలో తెలంగాణ భవిష్యత్ తరాలు ఈరోజు మీరు తీర్చిదిద్దబోతున్నారు. ప్రపంచానికి గ్లోబల్ సిటిజన్స్ గా మార్చి తెలంగాణ విద్యార్థుల యొక్క భవిష్యత్తును నిర్మించబోతున్నారు. ఈ తెలంగాణ పునర్నిర్మాణంలో ప్రభుత్వ పాఠశాలల యొక్క పాత్ర అత్యంత కీలకమైనది. ఇవాళ తండాలలో గూడాలలో మారుమూల పల్లెల్లో పట్టణాలలో ఏదైతే బస్తీలు ఉన్నాయో విద్య అనేది అత్యంత కీలకం. విద్యనే మనల్ని రాణింపజేస్తుంది, సమాజంలో మనకు గుర్తింపు తీసుకొస్తుంది. అందుకే ఇవాళ ఈ నియామకాలు ఇక్కడ ఇవ్వడం ద్వారా తెలంగాణ సమాజాన్ని బలోపేతం చేయడం ద్వారా తెలంగాణ పునర్నిర్మాణంలో వాళ్ళను భాగస్వాములు చేయాలని ఈరోజు మనం ఇక్కడ ఈ కార్యక్రమాన్ని ఏర్పాటు చేసుకున్నాం. फलकडुमा पुलिस स्टेशन के हदूद में कल रात कत्ल की सरसनी खेज वारदात पेश आई।
पुलिस के मुताबिक 35 साल मोहम्मद साजिद नामी शख्स का कल रात अमजदुल्ला बाग इलाके में मौलिक हथियारों से हमला करके कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने बताया कि सिद्दीक और उसके साथियों ने तेज धार खंजर से मोहम्मद साजिद पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में वो शदीद तौर पर जख्मी हो गए थे और उनकी मौत हो गई। बताया गया कि बातचीत के बहाने साजिद को तलब करके मंसूबाबंद तरीके से यह वारदात अंजाम दी गई। कत्ल की वजह पुरानी मुखासिमत बताई जाती है। मकतूल की बीवी ने बताया कि 3 साल पहले इनके शौहर का बाज़ अफराद से झगड़ा हुआ था और बाद अज़ां मामला फहमी हो गई थी और कल इनके शौहर का कत्ल कर दिया गया। रेस्टोरेंट का काम करता, उसको सिद्दीक मार दिया, 4 बार धमकी दिया, 4 बार तेको मार देता हूँ, हम आए हैं कंप्लेन करे, ये लोग एक्शन नहीं लिए कुछ भी, 4 बार उसको छोड़ दिए, अब उन्हें अब्बू को मार देता बोल रहे हैं उन्हें, अब अब्बू का हमको जान का डर हो गया, अब्बू का भी धोखा हो गया हमारे अब्बू का। अब्बू को नहीं, अब्बू मेरा बेटा है छोटा, अभी बयान दिया नहीं, वो एक ही बच्चा हुआ है, हमको पालने वाला कोई नहीं है, अब हम हाँ उसको भी धमकी दे रहा है। हो गए 3-4 महीने, नहीं थी 5 महीने, 6 महीने हो गए। क्या बोल के कंप्लेन दिए थे? ये मारा, देखो जान धमकी दे रहा है मारने की, इसकी दोनों की लड़ाई हो गई थी, लड़ाई होकर यहाँ कंप्लेन करे तो उसको पकड़ के यहाँ लाए, पट्टी से मारे, यही यहाँ लाया उसको पट्टी से, 2-4 बार दो 4 पट्टी मारे, अब तुम जाओ, हमने समझा दिया, वैसा नहीं करना, वैसा नहीं करेगा, आपस में गले मिलो, हम बोले आपस में गले नहीं मिलते, ये कभी भी कुछ भी कर सकता, नोट करे सो कैसा हुआ इन लोगों का, आगे में क्या हुआ, किसका पेट जला? अब हमारा बच्चे की जान चला गई ना, 3 बच्चे यतीम हो गए ना, जवान का जवान कैसा संभालना हम, तो ये पुलिस वालों का काम है ना हिफाजत करना, रक्षा करते ना, क्या रक्षा कर रहे, क्या रक्षा कर रहे पुलिस वाले, क्या कर रहे हमारे वास्ते कर रहे, क्या पब्लिक क्या से बोलो, मेरे बच्चे की जान चले गई, जब एक्शन लेते थे ना, सिद्दीक गुंडा है, एक नंबर का गुंडा है सिद्दीक, अब मेरे उसके बाप ने भी बोला मारा, बोले नहीं बोला ना, बाप गुंडा, उन्हें पूरा घर गुंडा है, बोला आपने एक दिन इसको मार डाल, मार डाल बोल के उसके बाप को भी अरेस्ट करने लगा, बाहर निकल, कौन किसको मारेगा देखेंगे बाहर निकल, उसका नाम घोष है, उसके बाप का नाम, ये पोते का नाम सिद्दीक है, कुछ भी नहीं करता, इसके पैसे उसके पैसे, इसकी जेब काट पटरा फिरता हो पटरे पर, सिद्दीक का कोई वजूद नहीं है, आवारा है सिद्दीक। तो मैं लड़ाई की वजह क्या है? वजह क्या है? यहाँ पर थे आमना सामना थे, मैं बोलती हूँ खुला, आमना सामना थे, हमारे घर को घर की भवा इज्जत है, उसको फोन कर रहा था, मेरा लड़का बोले फोन मत। नवरात्रि के मौके पर कोना सीमा जिले में एक मंदिर में 3,33,00,000 रुपए मालियत की नई करेंसी नोटों से सजावट का काम किया गया। ये तमाम के लिए हैरत का सबब बन गया। इस वाकई की वीडियो सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर तेजी के साथ वायरल हो गई। मजलिस रुकन असेंबली मोहम्मद माजिद हुसैन ने हुमायूं नगर में मजलिस के पार्टी ऑफिस में शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीम के चेक्स तकसीम किए। उन्होंने जुमला 144 इस्तेफादा कुनंदगान में ये चेक्स तकसीम किए, जिनकी मालियत 1,44,16,704 रुपये है। इस मौके पर MRO और मजलिस के इब्तदाई सुदूर और मुतमदीन भी मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम। आज नामपल्ली हलके के शादी मुबारक और कल्याणा लक्ष्मी के 144 चेक्स डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे हिमायत नगर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की ऑफिस से अमल में आया, जिसकी कुल लागत 1,44,16,704 रुपए का अमाउंट यहाँ पे 144 लोगों में तकसीम किया गया, जिसमें 138 चेक शादी मुबारक के थे और 6 चेक्स कल्याणा लक्ष्मी के थे। इंशाल्लाह ताला और जो और कई चेक्स अभी इन पाइपलाइन है बजट के लिए हैं, इंशाल्लाह और एक बड़ी रकम इंशाल्लाह जल्दी यहाँ पर जो आवाम शादी मुबारक और कल्याणा लक्ष्मी में अप्लाई करी है उनको भी हम जल्द से जल्द ये चेक्स हम दिला देंगे। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। हिंदुस्तान अपने एक अजीम सपूत से महरूम हो गया। विजनरी कायद कहलाने वाले रतन टाटा हमारे दरमियान नहीं रहे, उनकी मुल्क के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। इनकी मौत की इतला पर अहम शख्सियात ने उनके मकान पहुंचकर
उनके अरकान खानदान से मुलाकात करते हुए उन्हें कुर्सा दिया। नागर करनौल जिले के अमरागढ़ी इलाके में एक तेंदुए की मौत हो गई। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही महकमे जंगलात के अधिकारी वहां पहुंच गए, जिन्होंने इस तेंदुए की नाश का पोस्टमार्टम किया ताकि ये पता चलाया जा सके कि इसकी मौत तबी हुई है या फिर उसको जहर दिया गया है। शमशाबाद एयरपोर्ट पर तैयारी में बम की मौजूदगी की इत्तला मिली, जिसके बाद इस तैयारे को रोक कर इसकी तलाशी ली गई। बाद अजां ये इत्तला झूठी साबित हुई। कोयम्बतूर से चेन्नई बजरिए हैदराबाद जाने वाले इंडिगो के तैयारे में बम की इत्तला ईमेल के जरिए मौसूल हुई। कई घंटों तक तलाशी के बाद ये इत्तला झूठी साबित हुई। बीजेपी की हिदायत पर दिल्ली के एलजी ने वजीर आला आतिशी को उनका तमाम सामान हटाते हुए अपनी सरकारी रिहायशगाह खाली करने के लिए मजबूर कर दिया। हिंदुस्तान की तारीख में यह पहला मौका है कि किसी मुंतखब वजीर आला के साथ इस तरह का सलूक किया गया। आम आदमी पार्टी के जराए ने कहा कि खातून लीडर को इस तरह निशाना बनाना सियासत से बालातर और सरासर गलत है। सिकंदराबाद में वाक़ MRPS के दफ्तर पर उस वक्त कशीदगी फैल गई जब तंजीम ने एक रैली निकालने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उन्हें रोक दिया क्योंकि इसके लिए इजाज़त नहीं दी गई थी। पुलिस की कार्रवाई के नतीजे में MRPS के कायदीन और पुलिस के अहदेदारों में बहस व तकरार हो गई। दर्जे फहरिस्त तबक़ात की ज़ैली ज़ुमराबंदी के बगैर ही सरकारी महकमों में जायदादें पुर करने से मुतालिक हुकूमत के इकदाम के खिलाफ बतौर एहतजाज MRPS ने अपने सदर कृष्णा मादिगा की क़यादत में रैली निकालने का ऐलान किया था। रामागुंडम में हैदरा की तर्ज पर इनामी कार्रवाई अंजाम दी गई। बल्दिया के अहदेदारों ने जिला एडिशनल कलेक्टर अरुणा श्री की हिदायत पर रामागुंडम FCI गौतमी नगर में इजाजत के बगैर तामीर करदा इमारत को मुनहदम कर दिया। हुकूमत तेलंगाना के सरकारी निशान को सरकारी मेडिकल कॉलेज नागर करनूल से हटा दिया गया। इस निशान को गैर मजाज तौर पर लगाने की सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर इत्तलात और वीडियोस के आम होने के बाद इसे हटा दिया गया। वजीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने कहा है कि तेलंगाना में रोजाना औसतन 20 अफरा सड़क हादसा में हलाक होते हैं। उन्होंने अपने वीडियो पैगाम में कहा कि दशहरा बुराई पर अच्छाई की फतेह की अलामत है, इस मौके पर तमाम को एहतियात करना चाहिए। उन्होंने कहा कि आइए हम इस बात का अहद करें कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल करें और साथ ही हेलमेट के अलावा सीट बेल्ट भी लगाएं ताकि हादसात में कमी हो और हमारी जान महफूज रहे। सूर्यापेट के हुजूर नगर में रेतू बंधु स्कैम मंजर आम पर आया, जिसके बाद पुलिस ने खातून तहसीलदार और उसके मददगार को गिरफ्तार कर लिया। जराए के मुताबिक नलगुंडा जिले के अनुमुला के तहसीलदार के तौर पर खिदमात अंजाम देने वाली जयश्री साबिक में हुजूर नगर तहसीलदार के तौर पर खिदमात अंजाम दिया करती थी। इसने धरानी ऑपरेटर जगदीश के साथ मिलकर रेतु बंधु की रकम हड़प ली। इसे और इसके साथी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। रियासती वजीर कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी ने रुकमनी इनामी तालिबा की सताइश की। इस तालिबा ने खेल में बेहतर मुजाहरा किया। इस मौके पर वजीर मौसूफ ने उसको सर्टिफिकेट पेश किया और उसके वालदेन को मुबारकबाद देते हुए लड़की की हौसला अफजाई की। उन्होंने कहा कि ऐसे बासलाहियत देही तालिबात की हौसला अफजाई के लिए हुकूमत की जानिब से यंग इंडिया स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कायम की जा रही है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने रतन टाटा को भरपूर खिराज अकीदत पेश किया। उन्होंने दिल्ली में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि रतन टाटा न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया के एक मौजूद सनअतकार थे। उन्होंने टाटा ग्रुप की क़यादत उस वक्त संभाली जब टाटा ग्रुप के लिए तब्दीलियाँ करना ज़रूरी हो गया था। रतन टाटा ने काम करने के तरीके और टाटा ग्रुप के कई अहम जिम्मेदारों को तब्दील किया। रतन टाटा की क़यादत में कारोबारी ग्रुप ने तालीम और कैंसर के इलाज समेत दीगर शुबों में काफ़ी काम किया। कल श्री रतन टाटा का निधन हो गया और आज मुझे वहाँ मुंबई जाना पड़ रहा है। सबसे पहले तो मैं रतन टाटा जी को बहुत मनपूर्वक श्रद्धांजलि देता हूं। रतन टाटा जी मेरा उनसे व्यक्तिगत भी गहरा परिचय रहा
परंतु न केवल भारतीय उद्योग जगत के, पूरे विश्व के एक सम्माननीय उद्योजक रहे। टाटा समूह का नेतृत्व करना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है, परंतु उन्होंने टाटा समूह का नेतृत्व ऐसे समय में संभाला जब टाटा समूह को अनेक प्रकार के परिवर्तन करने जरूरी था, और धैर्यपूर्वक बारीकी से अध्ययन करकर टाटा समूह के सारे उद्योगों को और काम करने की पद्धति को, दोनों को उन्होंने परिवर्तित किया। और पहले की तरह आज भी टाटा समूह भारत के उद्योग जगत में एक ध्रुव तारा बनकर है, उसमें रतन टाटा जी का बहुत बड़ा योगदान है। देश के अंदर सुचिता के साथ अपने उद्योग का, अपने समूह का विकास करना, देश के सारे कायदे कानून जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर माहर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैट लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अतापुर।